हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल स्टडी वर्ल्ड फॉर एग्जाम्स में। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं भारतीय इतिहास से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस जो आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाने की पूरी उम्मीद है और पिछली जो परीक्षाएं हुई हैं उनमें भी पूछे गए हैं। तो परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन साबित होने वाले हैं। और यह जो हमने भारतीय इतिहास इंडियन हिस्ट्री की जो सीरीज़ चला रखी है उसका यह 8वां वीडियो है। इससे पहले हमने 7 वीडियोज़ अपलोड कर दिए हैं। तो आप लोगों ने अगर उन सभी वीडियोज़ को नहीं देखा है तो जाकर के इंडियन हिस्ट्री के नाम से एक हमने प्लेलिस्ट बना दी है, तो जाकर के उन वीडियोज़ को देख लीजिए। आइए आज का वीडियो शुरू कर लेते हैं बिना किसी देरी के। अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आता है तो लाइक कीजिए। तो 255 नंबर तक हमने पढ़ लिया था, 256 नंबर से देखेंगे। बौद्ध धर्म में पुनर्जन्म की मान्यता थी। तो देखिए बौद्ध धर्म में जो है पुनर्जन्म की मान्यता थी। अगले सवाल की ओर आ जाते हैं। कालांतर में महायान संप्रदाय 2 भागों में बंट गया। तो देखिए सर्वप्रथम चौथी बौद्ध संगीत हुई थी, तब बौद्ध धर्म जो है 2 भागों में बंट गया था, जिसमें हीनयान और महायान। लेकिन अब बात की जाए कुछ दिनों के बाद महायान जो संप्रदाय था वो भी 2 भागों में बंट गया, जिनमें से एक भाग हुआ शून्यवाद और दूसरा हुआ विज्ञानवाद। तो पार्ट के भी पार्ट हो गए। पहले बौद्ध धर्म था वह हीनयान और महायान में बटा, फिर महायान जो है 2 भागों में बंट गया, जिसमें एक शून्यवाद दूसरा विज्ञानवाद। अगले सवाल की ओर आ जाते हैं। शून्यवाद के प्रवर्तक नागार्जुन थे। तो देखिए नागार्जुन जो ऋषि थे, नागार्जुन जो विद्वान थे, वह शून्यवाद के प्रवर्तक थे। और शून्यवाद जो है महायान शाखा का ही एक भाग है जो कि बौद्ध धर्म से संबंधित है। अगले सवाल की ओर आ जाते हैं। विज्ञानवाद के प्रवर्तक मैत्रेय नाथ थे। तो देखिए विज्ञानवाद भी बौद्ध धर्म से संबंधित महायान का ही एक भाग है और विज्ञानवाद के जो प्रवर्तक थे मैत्रेय थे, जबकि शून्यवाद के प्रवर्तक नागार्जुन थे। दोनों सवाल याद रखिएगा। अगले सवाल की ओर आ जाते हैं। महात्मा बुद्ध ने सर्वप्रथम उरुवेला में तपस्या की। तो देखिए जब महात्मा बुद्ध जो है घर त्याग करके गए थे तपस्या करने के लिए, ज्ञान प्राप्त करने के लिए, तो सर्वप्रथम जो है महात्मा बुद्ध ने उरुवेला नामक स्थान पे जो है तपस्या की थी। अगले सवाल की ओर आ जाते हैं। नालंदा एवं विक्रमशिला विश्वविद्यालय बौद्ध शिक्षा के प्रधान केंद्र थे। तो देखिए जो बौद्ध धर्म को शिक्षा दीक्षा देने के लिए नालंदा महाविद्यालय और विक्रमशिला विश्वविद्यालय, ये 2 ऐसे विश्वविद्यालय थे जो बौद्ध धर्म की शिक्षा देते थे, बौद्ध धर्म की शिक्षा से प्रवीण विद्यालय थे। अगले सवाल की ओर आ जाते हैं। अगला सवाल देख लेते हैं बिना किसी देरी के। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आता है तो लाइक करते रहिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। अगला सवाल देख लेते हैं। जो अशोक कनिष्क हर्षवर्धन, देखिए जो अशोक राजा है मौर्य वंश का है, कनिष्क जो है कुषाण वंश के शासक है, जबकि हर्षवर्धन वर्धन वंश के शासक हैं, ने बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार में विशिष्ट योगदान दिया। तो सर्वप्रथम अशोक जो राजा मौर्य राजा था उसने बौद्ध धर्म का प्रचार किया। फिर कनिष्क राजा हुए, उन्होंने भी बौद्ध धर्म का प्रचार किया। फिर वर्धन वंश के शासक हर्षवर्धन ने भी जो है बौद्ध धर्म का प्रचार किया। तो अशोक कनिष्क हर्षवर्धन जो है बौद्ध धर्म के अनुयायी थे और बौद्ध धर्म का प्रचार भी किया। अगले सवाल की ओर आ जाते हैं। बौद्ध धर्म में 4 बौद्ध संगीति हुई। तो देखिए बौद्ध धर्म में कुल मिलाकर 4 बौद्ध संगीतियाँ हुई। आइए आगे देख लेते हैं कौन कौन सी बौद्ध संगीति किस समय और किस स्थान पर हुई और किसके काल में हुई। तो प्रथम बौद्ध संगीति जो है 483 ईसा पूर्व, जैसे ही महात्मा बुद्ध की जो है मृत्यु हो जाती है उसी वर्ष जो है प्रथम बौद्ध संगीत आयोजित की गई और यह राजगिरी में जो है आयोजित की गई और अजातशत्रु जो शासक था उसने करवाया था। तो देखिए प्रथम बौद्ध संगीत जो है 483 ईसा पूर्व में राजगिरी में आयोजित की गई और अजातशत्रु राजा के समय। अगले सवाल की ओर जाते हैं। द्वितीय बौद्ध संगीत जो 383 लगभग 100 वर्षों के बाद 383 ईसा पूर्व में वैशाली में जो है आयोजित की गई और काला शोक नामक जो शासक था उसके शासनकाल के दौरान यह द्वितीय बौद्ध संगीति संपन्न हुई। अगले सवाल की ओर आ जाते हैं। तृतीय बौद्ध संगीत की बात कर लेते हैं तो 255 ईसा पूर्व के दौरान हुई थी और तृतीय बौद्ध संगीति पाटलिपुत्र में हुई थी और मौर्य साम्राज्य के शासक राजा अशोक के काल में यह
बौद्ध संगीति संपन्न हुई। तो तृतीय बौद्ध संगीति 255 ईसा पूर्व में पाटलिपुत्र में अशोक के शासनकाल में संपन्न हुई। अब चौथी बौद्ध संगीति की बात कर लेते हैं। तो चौथी बौद्ध संगीति जो है प्रथम शताब्दी में संपन्न हुई और कुंडलवन कश्मीर में जो है यह बौद्ध संगीति संपन्न हुई और राजा कनिष्क जो कुषाण वंश के महान शासक हुए हैं उनके शासनकाल के दौरान संपन्न हुई। अगले सवाल की ओर आ जाते हैं। आप देखिए बौद्ध धर्म के समाप्त होने के साथ ही हम महत्वपूर्ण सवाल जो वैष्णव या भागवत धर्म से सवाल जो बनने वाले हैं उनको देख लेते हैं। तो विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में किसी न किसी रूप से ये सवाल ज़रूर सामने आ जाते हैं, तो आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण भी हो जाते हैं। तो आइए देख लेते हैं इन सवालों को। वैष्णव धर्म का उद्भव गुप्त काल में माना जाता है। तो देखिए जो वैष्णव धर्म का उद्भव जो है गुप्त काल के दौरान माना जाता है और गुप्त काल के संस्थापक जो है श्री गुप्त थे। गुप्त काल के नहीं, गुप्त वंश के संस्थापक जो है श्री गुप्त थे। अगले सवाल की ओर आ जाते हैं। वैष्णव धर्म के विषय में प्रारंभिक जानकारी उपनिषदों से मिलती है। तो देखिए वैष्णव धर्म की जो जानकारी है प्रारंभिक रूप से जो है उपनिषदों में मिलती है। अगले सवाल की ओर आ जाते हैं। इसका विकास भागवत धर्म से हुआ। तो देखिए जो वैष्णव धर्म है उसे भागवत धर्म भी कहते हैं, तो इसका विकास जो है भागवत धर्म से ही हुआ है। अगले सवाल की ओर आ जाते हैं। भागवत संप्रदाय का सर्वोच्च देवता वासुदेव कृष्ण है। तो देखिए जो भागवत संप्रदाय है, भागवत धर्म है, उसके जो सर्वोच्च देवता हैं वह वासुदेव कृष्ण हैं। अगले सवाल की ओर आ जाते हैं। वैष्णव धर्म के प्रवर्तक श्री कृष्ण थे। तो देखिए वैष्णव धर्म के जो प्रवर्तक माने जाते हैं कृष्ण को माना जाता है। तो वैष्णव धर्म के प्रवर्तक कृष्ण थे। अगले सवाल की ओर जाते हैं। विष्णु के 10 अवतारों का उल्लेख मत्स्य पुराण में मिलता है। तो देखिए ये महत्वपूर्ण सवाल है, इसको ज़रूर याद रख लीजिएगा कि जो विष्णु के 10 अवतारों का जो उल्लेख मिलता है वो मत्स्य पुराण में मिलता है। कुल मिला के 18 पुराण है, जिनमें से मत्स्य पुराण में जो है विष्णु के 10 अवतारों का उल्लेख मिलता है। अवतारवाद का प्रथम उल्लेख भगवत गीता में मिलता है। तो देखिए अवतारवाद का जो प्रथम उल्लेख है भगवत गीता जो पुस्तक है उसमें मिलता है। अगले सवाल की ओर आ जाते हैं। अब ईसाई धर्म से संबंधित जो महत्वपूर्ण सवाल हम बन सकते हैं उनको देख लेते हैं। तो ईसाई धर्म से महत्वपूर्ण सवालों को देखते हैं। ईसाई धर्म के संस्थापक ईसा मसीह रहे थे। तो देखिए ईसाई धर्म के संस्थापक जो है ईसा मसीह को माना जाता है। अगले सवाल की ओर आ जाते हैं। ईसा मसीह का जन्म जेरूशलम के निकट बैथलहेम नामक स्थान पे हुआ था। तो देखिए ईसा मसीह जो है उनका जन्म जेरूशलम में हुआ था और जेरूशलम के भी निकट बैथलहेम नामक स्थान पे हुआ था। जेरूशलम वर्तमान समय में जो है इजराइल की राजधानी है और फिलिस्तीन और इजराइल के झगड़े की जड़ भी है। तो ईसाई धर्म के जो संस्थापक ईसा मसीह थे उनका जन्म जेरूशलम के निकट बैथलहेम नामक स्थान पर हुआ था। अगले सवाल की ओर आ जाते हैं। ईसा मसीह की माता का नाम मैरी तथा पिता का नाम जोसेफ था। तो देखिए जो ईसा मसीह का जन्म हुआ था उनके जो है माता का नाम जो है मैरी था जबकि पिता का नाम जोसेफ था। अगले सवाल की ओर जाते हैं। ईसा मसीह के प्रथम 2 शिष्य। तो देखिए ईसा मसीह के जो प्रथम 2 शिष्य थे एंड्रूज तथा पीटर 2 शिष्य जो है प्रथम शिष्य ईसा मसीह के हुआ करते थे। अगले सवाल की ओर आ जाते हैं। ईसा मसीह को 33 ईस्वी में सूली पर चढ़ाया गया। तो देखिए ईसा मसीह को जो है किस सन में सूली पर चढ़ाया गया। तो ईसा मसीह को जो है 33 ईस्वी में जो है सूली पर चढ़ाया गया। अगले सवाल की ओर आ जाते हैं। उन जो ईसा मसीह थे उनको सूली पर रोमन गवर्नर पोंटियस ने चढ़ाया था। देखिए यह महत्वपूर्ण सवाल बन जाता है कि ईसा मसीह को सूली पर किसने चढ़ाया था। तो रोमन गवर्नर हुआ करते थे पोंटियस ने जो है ईसा मसीह को 33 ईस्वी में सूली पर चढ़ाया था। अगले सवाल की ओर आ जाते हैं। ईसाई धर्म के सबसे पवित्र चिन्ह क्या है। तो देखिए ईसाई धर्म का जो सबसे पवित्र चिन्ह है आपने देखा भी होगा, लॉकेटें आती हैं, बड़े बड़े चर्चों पे लगा रहता है, ये प्लस का चिन्ह होता है जो यही ईसाई धर्म का चिन्ह है। क्योंकि ऐसी ही सूली थी जिसमें जो है ईसा मसीह को चढ़ाया गया था। तो उसी के चिन्ह को लेते हुए ईसाई धर्म का सबसे पवित्र चिन्ह जो है ये क्रॉस का चिन्ह है। अगले सवाल की ओर आ जाते हैं। 282 नंबर फैक्ट है। ईसाई धर्म का प्रमुख ग्रंथ क्या है। तो देखिए ईसाई धर्म का जो प्रमुख ग्रंथ है बाइबल है। जैसे हिंदू धर्म का प्रमुख ग्रंथ कहा जाए तो रामायण है, महाभारत है, वेद है, पुराण है। इसी प्रकार ईसाई धर्म का जो प्रमुख ग्रंथ है बाइबल माना जाता है। जबकि मुस्लिम धर्म की बात की जाए तो मुस्लिम धर्म की जो पवित्र पुस्तक है उसे नाम भूल गया मैं याद नहीं आ रहा है, चलिए याद आने पर ज़रूर बता दूंगा।
अगले सवाल की ओर आ जाते हैं। कुरान, जी हाँ, जो मुस्लिम धर्म की महत्वपूर्ण पुस्तक है, पवित्र पुस्तक है, उसको कुरान कहा जाता है, कुरान पाक कहा जाता है। जी दोस्तों, याद आ गया। अगले सवाल की ओर आ जाते हैं। अब इस्लाम धर्म से संबंधित जो महत्वपूर्ण सवाल बन सकते हैं उनको देख लेते हैं। तो इस्लाम धर्म से संबंधित जो महत्वपूर्ण सवाल हो सकते हैं उनको देख लेते हैं एक मिनट में, इसके बाद वीडियो को समाप्त कर देंगे। तो देखिए, इस्लाम धर्म से संबंधित जो महत्वपूर्ण सवाल बन सकते हैं उनको देखते हैं। इस्लाम धर्म के संस्थापक हज़रत मोहम्मद साहब थे। तो देखिए, इस्लाम धर्म के जो संस्थापक थे हज़रत मोहम्मद साहब थे, और हज़रत मोहम्मद साहब को ही इस्लाम धर्म का संस्थापक माना जाता है। अगले सवाल की ओर जाते हैं। हज़रत मोहम्मद साहब का जन्म जो है 570 ईस्वी में मक्का में हुआ था। तो देखिए, मोहम्मद साहब का जो जन्म हुआ था 570 ईस्वी में हुआ था, और ये मक्का नामक स्थान में हुआ था। मक्का सऊदी अरब में है। अगले सवाल की ओर जाते हैं। हज़रत मोहम्मद साहब के पिता का नाम अब्दुल्ला तथा माता का नाम अमीना था। तो देखिए, हज़रत मोहम्मद साहब जो इस्लाम धर्म के संस्थापक माने जाते हैं, उनके माता का नाम जो है अमीना था, जबकि पिता का नाम अब्दुल्ला हुआ करता था। अगले सवाल की ओर आ जाते हैं। हज़रत मोहम्मद साहब इसको 610 ईस्वी में मक्का के पास हीरा नामक गुफा में ज्ञान की प्राप्ति हुई। तो देखिए, हज़रत मोहम्मद साहब को जो है 610 ईस्वी में जो है ज्ञान की प्राप्ति हुई, और वो मक्का के पास स्थित हीरा नामक जो गुफा थी वहाँ से हज़रत मोहम्मद साहब को ज्ञान की प्राप्ति हुई। अगले सवाल की ओर आ जाते हैं। हज़रत मोहम्मद साहब की शादी 25 वर्ष की अवस्था में खदीजा नामक विधवा से हुई। तो देखिए, हज़रत मोहम्मद साहब की पत्नी का जो नाम था वह खदीजा था, और उनकी शादी जो है 25 वर्ष की अवस्था में हुई थी, और खदीजा एक विधवा हुआ करती थी। उसके साथ ही मोहम्मद साहब की जो है शादी हुई थी। अगले सवाल की ओर आ जाते हैं। इनकी पुत्री का नाम फ़ातिमा और दामाद का नाम अली हजरत हुआ करता था। तो देखिए, जो हज़रत मोहम्मद साहब थे उनके जो है पुत्री का जो नाम था वो फ़ातिमा हुआ करता था, और जो उनके दामाद का नाम था अली हजरत था। तो देखिए, पुत्री का नाम फ़ातिमा और दामाद का नाम अली हजरत था। अगले सवाल की ओर आ जाते हैं। चौबीस सितंबर 422 ईस्वी को हज़रत मोहम्मद साहब ने मक्का से मदीना की यात्रा की। देखिए, 24 सितंबर 422 ईस्वी की बात है जब हज़रत मोहम्मद साहब ने मक्का से मदीना की यात्रा की। अगले सवाल की ओर आ जाते हैं। इस यात्रा को इस्लाम धर्म में मुस्लिम समाज के नाम से जाना जाता है। तो देखिए, ये जो यात्रा है मोहम्मद साहब की मक्का से मदीना तक की, इसको जो है इस्लाम धर्म में मुस्लिम समाज के नाम से जाना जाता है। अगले सवाल की ओर जाते हैं। देवदूत ग्रेवियल ने पैगंबर के कुरान को अरबी भाषा में संप्रेषित किया। तो देखिए, देवदूत जो ग्रेवियल थे उसने जो है पैगंबर मोहम्मद साहब की कुरान को अरबी भाषा में संप्रेषित किया। अगले सवाल की ओर आ जाते हैं। इस्लाम धर्म का पवित्र ग्रंथ कुरान है। तो देखिए, इस्लाम धर्म का देखिए पवित्र ग्रंथ जो है कुरान है, कुरान पाक भी कहते हैं इसे। तो इस्लाम धर्म का जो पवित्र ग्रंथ है कुरान है, और ईसाई धर्म का जो है बाइबिल है। अगले सवाल की ओर जाते हैं। पैगंबर मोहम्मद के उत्तराधिकारी खलीफा कहलाते हैं। तो देखिए, जो खलीफा होते थे वह अपने आप को पैगंबर मोहम्मद साहब के उत्तराधिकारी कहते थे। तो देखिए, पैगंबर मोहम्मद साहब के जो उत्तराधिकारी माने गए उन्हें खलीफा कहा जाता था। अगले सवाल की ओर जाते हैं। 8 जून 632 ईस्वी को हज़रत मोहम्मद साहब की मृत्यु हो गई। तो देखिए, 570 ईस्वी में जो है जन्म हुआ था हज़रत मोहम्मद साहब का, और 8 जून 632 ईस्वी में जो है हज़रत मोहम्मद साहब की मृत्यु हो गई। अगले सवाल की ओर जाते हैं। अब ये महत्वपूर्ण सवाल बन जाता है। हज़रत मोहम्मद की मृत्यु के बाद इस्लाम धर्म 2 भागों में बट गया। तो देखिए, हज़रत मोहम्मद साहब की मृत्यु 632 ईस्वी में हुई, और उसके बाद जो है जो इस्लाम धर्म है 2 भागों में बट गया, जिसमें एक शिया के नाम से जाना जाता था तथा दूसरा सुन्नी के नाम से जाना जाता था। अगले सवाल की ओर जाते हैं। एक मिनट देख लेते हैं अगला सवाल। 2 सवाल ही शेष रह गए हैं, उनको देख लेते हैं, इसके बाद वीडियो समाप्त हो जाएगा। शिया अली को हज़रत मोहम्मद का उत्तराधिकारी मानते थे। देखिए, जो इस्लाम जो है धर्म 2 भागों में बट गया था, जिसमें जो शिया थे वे अली को हज़रत मोहम्मद साहब का उत्तराधिकारी मानते थे तथा उनकी शिक्षाओं पर विश्वास करते थे।
अगला सवाल की ओर जाते हैं। हज़रत मोहम्मद का जीवन चरित्र इब्न इसाक ने लिखा है। तो देखिए हज़रत मोहम्मद का जो जीवन चरित्र है इब्न इसाक ने जो है लिखा है। अगले सवाल की ओर जाते हैं। पैगंबर के जन्मदिन पर ईद ए मिलाद उल नबी पर मनाया जाता है। तो देखिए जो पैगंबर साहब के जन्म दिवस के अवसर पर जो है हर वर्ष जो है ईद ए मिलाद उल नबी पर मनाया जाता है। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। और मेरी यह है आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। सब्सक्राइब करने के साथ ही ये जो बेल आइकन होता है बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरे नेक्स्ट वीडियो का अपडेट आप लोगों तक ज़रूर पहुंच सके। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। नमस्कार दोस्तों।